हेलो दोस्तों, मेरा नाम रवि कुमार गोला है। मेरे मेडिसिन ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आपको भी खराश है, आपको भी सूखी खांसी है, तो उसका इलाज आपके घर पे ही है। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर गले में आपकी खराश है या सूखी खांसी है तो आप उसमें पिसी हुई अदरक को गुड़ और घी में मिलाएं और गुड़ और घी के स्थान पर शहद का प्रयोग भी किया जा सकता है। उससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो ऐसे और टिप्स के लिए